एक पक्षी आसमान में आराम से उड़ रहा था। उसी समय एक चील आई और पक्षी को चोंच मारने लगी। इससे पक्षी को बहुत दर्द हुआ और वह जमीन पर गिर गया। पक्षी ने यह बात जाकर सभी पक्षियों के समूह को बताई। इसके बाद सभी पक्षी मिलकर चील का घोंसला ढूंढने उड़ गए। अंततः पक्षियों के समूह ने चील को ढूंढ लिया और उसे चोंच मारकर मार डाला। इसके बाद सभी पक्षियों ने मिलकर एक गड्ढा खोदा और चील को उसमें दफना दिया।